ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਵਡਿਆਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕੱਤਕ ਸੁਦੀ 13 ਸੰਮਤ 1727 ਇੱਕ ਰਜੌੜੀ ਨਾਮ ਦਾ ਨਗਰ ਹੈ, ਰਿਆਸਤ ਪੁਣਛ ਹੈ, ਕਸ਼ਮੀਰ ਦਾ ਇਲਾਕਾ। ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਮ ਦੇ ਭਰਦਵਾਜ ਇਹਦੇ ਗ੍ਰਹਿ ਵਿਖੇ ਕਾਕੇ ਦਾ ਜਨਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਨਾਮ ਲਛਮਣ ਦਾਸ ਰੱਖਦੇ ਨੇ। ਇਹਦੇ 4 ਗੁਰੂ ਪ੍ਰਚਲਿਤ ਨੇ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ। ਪਹਿਲਾ ਗੁਰੂ ਜਾਨਕੀ ਪ੍ਰਸਾਦ ਵੈਰਾਗੀ ਸੀ, ਰਾਜੌੜੀ ਪੁਣਛ ਦੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਇਹਨੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਮੰਨਿਆ। ਦੂਜਾ ਸਾਧੂ ਰਾਮਦਾਸ ਰਾਮ ਥੰਮਣ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ, ਜਿਹਨੂੰ ਮੁਰਸ਼ਦ ਮੰਨਿਆ। ਤੀਸਰਾ ਜੋਗੀ ਔਗਣਨਾਥ ਨਾਸਕ ਦੱਖਣ ਵਿਖੇ, ਜਿਹਨੂੰ ਗੁਰੂ ਧਾਰਿਆ। ਅਤੇ ਚੌਥੇ ਨੰਦੇੜ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਗੁਰੂ ਧਾਰੇ, ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ। ਇਹਦੇ ਬਾਅਦ ਗੁਰੂ ਧਾਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪਈ, ਇਹ ਪੂਰਾ ਗੁਰੂ ਸੀ। ਤਿੰਨ ਕੋ ਕਿਆ ਉਪਦੇਸ਼ੀ ਹੈ ਜਿਨ ਗੁਰ ਨਾਨਕ ਦਿਓ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਨ ਤਨ ਦੀ ਝੋਲੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਭਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਪਾਸੋਂ ਕੀ ਉਪਦੇਸ਼ ਲੈਣਾ ਹੈ। ਇਹਨੇ ਸਿੱਖ ਜਗਤ ਦਾ ਬੇਤਾਜ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਬਣ ਕੇ ਕਈ ਜੰਗਾਂ ਜਿੱਤੀਆਂ। ਸਮਾਣਾ ਜਿੱਤਿਆ, ਸਡੌਰਾ ਜਿੱਤਿਆ, ਚੱਪੜਚਿੜੀ ਜਿੱਤਿਆ, ਸਰਹੰਦ ਮਾਰੀ, ਸਹਾਰਨਪੁਰ ਕਰਨਾਲ ਨੂੰ ਜਿੱਤਦਾ ਹੈ, ਲਾਡਵਾ ਮੀਨਗੜ ਲੋਹਗੜ੍ਹ ਨੂੰ ਜਿੱਤਦਾ ਹੈ। ਤਾਕਤ ਇੰਨੀ ਵੱਧ ਗਈ ਵੀ ਸਤਲੁਜ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਮਨਾ ਤੱਕ ਖਾਲਸਾ ਰਾਜ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਬੰਦਾ ਸਿੰਘ ਬਹਾਦਰ ਨੇ ਬੁਲੰਦ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਫਿਰ ਅਖੀਰ ਗੁਰਦਾਸ ਨੰਗਲ ਤੋਂ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ 1715 ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ 1716 ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੀ ਅਵਧੀ ਮਾਣਦੇ ਨੇ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਵੱਲ ਝਾਤ ਮਾਰੀ ਦੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਮਾਈ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਚੰਬੇ ਦੇ ਰਾਜਾ ਉਦੈ ਸਿੰਘ ਦੀ ਲੜਕੀ ਸੁਸ਼ੀਲ ਕੌਰ ਸੀ ਤੇ ਇੱਕ ਫਰਜ਼ੰਦ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਅਜੈ ਸਿੰਘ। ਸਾਰਾ ਹੀ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦਾ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ, ਸੁਸ਼ੀਲ ਕੌਰ ਵੀ ਸ਼ਹੀਦ, ਅਜੈ ਸਿੰਘ ਵੀ ਸ਼ਹੀਦ ਤੇ ਬੰਦਾ ਸਿੰਘ ਬਹਾਦਰ ਵੀ ਸ਼ਹੀਦ। ਬਚਪਨਾ ਹੈ ਲਛਮਣ ਦਾਸ ਦਾ ਬਾਪੂ ਰਾਮਦੇਵ ਸ਼ਸਤਰ ਵਿੱਦਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਪੁੰਨ ਕਰਦਾ ਹੈ ਆਪਣੇ ਫਰਜ਼ੰਦ ਨੂੰ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਯਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲਛਮਣ ਦਾਸ ਸ਼ਿਕਾਰ ਤੇ ਚੜ੍ਹਿਆ, ਹਿਰਨੀ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਲਾਇਆ, ਤੀਰ ਚੱਲਿਆ ਹਿਰਨੀ ਦਾ ਪੇਟ ਵਿੰਨਿਆ ਗਿਆ, ਕੋਲ ਗਿਆ ਜਾ ਕੇ ਛੁਰੇ ਨਾਲ ਪੇਟ ਚਾਕ ਕੀਤਾ। ਤੜਪਦਾ ਹੋਇਆ ਹਿਰਨੀ ਦੇ ਪੇਟ 'ਚੋਂ ਬੱਚਾ ਮਰ ਗਿਆ। ਚੋਟ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਹੈ, ਮਨ ਬੜਾ ਕੋਮਲ ਸੀ, ਦਿਲ ਬੜਾ ਕੋਮਲ ਸੀ। ਜੀਵ ਹੱਤਿਆ ਨੇ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਹੰਝੂ ਲੈ ਆਉਂਦੇ। ਵੈਸੇ ਸਾਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੈ ਗੁਰਾਂ ਦਾ, ਵੇਦ ਪੜ੍ਹਾ ਮੁੱਖ ਮੀਠੀ ਬਾਣੀ, ਜੀਆ ਕੁਹਤ ਨਾ ਸੰਗੈ ਪ੍ਰਾਣੀ। ਗੁਰਦੇਵ ਕਹਿੰਦੇ ਲਿਬਾਸ ਵੀ ਧਾਰਮਿਕ ਪਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਜੀਵ ਹੱਤਿਆ ਵੀ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਸੰਤ ਦੀ ਦੁਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗੁਨਾਹ ਹੈ। ਸਾਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੈ 68 ਤੀਰਥ ਸਗਲ ਪੁੰਨ ਜੀ ਦਇਆ ਪ੍ਰਵਾਨ। ਜੇ ਦਇਆ ਹੈ ਤੇ ਧਰਮੀ ਹੈ, ਧੌਲ ਧਰਮ ਦਇਆ ਕਾ ਪੂਤ, ਮਾਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਕਾਕਾ ਨਹੀਂ ਜੰਮਦਾ, ਧਰਮ ਕਾਕਾ ਹੈ, ਮਾਂ ਦਇਆ ਹੈ, ਲੱਖ ਰੁਪਈਏ ਦਾ ਚੋਲਾ ਭਾਲਾ। ਜੇ ਦਇਆ ਨਹੀਂ ਤੇ ਧਰਮੀ ਨਹੀਂ ਤੂੰ। ਖੈਰ ਦ੍ਰਵਿਤ ਹੋਇਆ ਹਿਰਦਾ, ਅੱਖਾਂ ਚੋਂ ਨੀਰ ਵਹਿ ਤੁਰਿਆ। ਮਾਧੋ ਦਾਸ ਉਪਰਾਮਤਾ ਹਾਸਲ ਕਰ ਗਿਆ, ਪਰਿਵਾਰ ਦਿੱਤਾ ਛੱਡ। ਇੱਕ ਸਾਧੂਆਂ ਦਾ ਟੋਲਾ ਇਹਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਜਾਨਕੀ ਪ੍ਰਸਾਦ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੁਖੀ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਦੀਖਿਆ ਲੈ ਲਈ ਇਸਨੇ। ਉਹਨੇ ਲਛਮਣ ਦਾਸ ਤੋਂ ਨਾਮ ਮਾਧੋ ਦਾਸ ਰੱਖਿਆ। ਇਹ ਸਾਧੂਆਂ ਦੀ ਮੰਡਲੀ ਕਸ਼ਮੀਰ ਤੋਂ ਚੱਲਦੀ ਹੋਈ ਇੱਧਰ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਆਈ। ਰਾਮ ਥੰਮਣ ਵਿਸਾਖੀ ਦਾ ਮੇਲਾ ਬੜਾ ਭਰਦਾ ਸੀ, ਲਾਹੌਰ ਦਾ ਕਸੂਰ ਦਾ ਉਦੋਂ ਇਲਾਕਾ। ਅੱਜ ਉੱਥੇ ਦਮਦਮੀ ਟਕਸਾਲ ਦਾ ਸਥਾਨ ਵੀ ਹੈ।
ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਮਾਧੋ ਦਾਸ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਾਧੂ ਰਾਮਦਾਸ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਉਹਨੂੰ ਮੁਰਸ਼ਦ ਧਾਰ ਕੇ ਉਪਦੇਸ਼ ਲਿਆ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਬਦਲ ਲਿਆ ਹੈ, ਪਰ ਮਨ ਦੀ ਹਾਲਤ ਨਹੀਂ ਬਦਲੀ। ਮਨ ਸਹਿਜਤਾ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸ਼ਾਂਤੀ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇੱਥੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਦੱਖਣ ਵੱਲ ਚਲਿਆ ਗਿਆ, ਨਾਸਕ ਗੋਦਾਵਰੀ ਦੇ ਕੰਢੇ ਇੱਕ ਜੋਗੀ ਔਗੜਨਾਥ ਦਾ ਮੱਠ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਮੰਨ ਲਿਆ। ਉਹ ਤਾਂਤਰਿਕ ਰਿੱਧੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਦਾ ਮਾਲਕ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਕੁੰਡੀ ਦੱਸ ਦਿੱਤੀ। ਐਸਾ ਚੌਂਕੜਾ ਲਾਇਆ ਮਾਧੋ ਦਾਸ ਨੇ, ਰਿੱਧ ਸਿੱਧ ਇਹਦੇ ਕਦਮਾਂ ਤਲੇ ਟਿਕ ਗਈ। ਪਰ ਮਨ ਇੱਥੇ ਵੀ ਵਸ ਨਾ ਆਵੇ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬਿਨ ਗੁਰ ਸ਼ਬਦ ਮਨ ਨਹੀਂ ਠੌਰਾ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਮਨ ਨਹੀਂ ਟਿਕਦਾ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਮਨ ਨਾ ਟਿਕਿਆ, ਰਿੱਧੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਮਿਲਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਤੂੰ ਇੱਕ ਤੜਪ ਰਹੀ ਅੰਦਰ ਵੀ ਗੁਰੂ ਕੋਈ ਐਸਾ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਜਿਹੜਾ ਨਜ਼ਾਤ ਦਵਾ ਦੇਵੇ। ਔਗੜਨਾਥ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋਈ, ਇਹ ਮਾਧੋ ਦਾਸ ਨਾਸਕ ਤੋਂ ਨੰਦੇੜ ਚਲਿਆ ਗਿਆ। ਉੱਥੇ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਜੰਗਲ ਵਿੱਚ ਮੱਠ ਬਣਾ ਲਿਆ। ਕਰਾਮਾਤ ਬੜੀ ਸੀ, ਰਿੱਧੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵਿਖਾਉਂਦਾ ਸੀ, ਉਹ ਵੱਡਾ ਡੇਰਾ ਬਣ ਗਿਆ। ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਮਾਇਆ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਇਕੱਲੀ ਤੇ ਆਉਂਦੀ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਫੌਜ ਹੈ ਨਾਲ, ਵਿਕਾਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਨਾਲ, ਅਹੰਕਾਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਦੂਜਿਆਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਟਿੱਚ ਜਾਣਨ ਲੱਗ ਪਿਆ। ਜੇ ਕੋਈ ਫਕੀਰ ਆਵੇ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਆਸਣ ਤੇ ਬਿਠਾ ਲਿਆ ਕਰੇ ਪਲੰਘੇ ਤੇ, ਤੇ ਫਿਰ ਐਸੀ ਸਿੱਧੀ ਵਿਖਾਵੇ ਉਹਦਾ ਪਲੰਘਾ ਪੁੱਠਾ ਕਰ ਦਿਆ ਕਰੇ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਬੇਪਤ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਸਾਧੂਆਂ ਨੂੰ, ਤੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਹੀਲਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਅਹੰਕਾਰ ਨੂੰ ਤੋੜਨ ਦਾ ਬਣਾ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਆਪੇ ਦੋਸ਼ ਨਾ ਦੇਈ ਕਰਤਾ, ਜਮ ਕਰ ਮੁਗਲ ਚੜਾਇਆ। ਪਠਾਣਾ ਦਾ ਤਕੱਬਰ ਬੜਾ ਉੱਚਾ ਚਮਕਿਆ, ਹੰਕਾਰੀ ਹੋ ਗਏ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਹੁਕਮ 'ਚ ਹੀ ਖੇਡ ਹੈ, ਬਾਬਰ ਆ ਗਿਆ। ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਤਾਕਤ, ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਅਜ਼ਮਤ ਸਾਡੇ ਕੁਕਰਮ ਨੂੰ ਠੱਲਣ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਮੁਸ਼ਕਲ ਇਹ ਸੀ, ਬਾਬਰ 'ਤੇ ਆਇਆ ਪਰ ਉਹਨੇ ਆਪ ਵੀ ਕੁਕਰਮ ਕਰਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ। ਅੱਜ ਕੋਈ ਮਾਮੂਲੀ ਇਨਸਾਨ ਜਾਂ ਕੋਈ ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਸਾਧ ਬ੍ਰਹਮ ਵੇਤਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਅੱਜ ਤਿੰਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਖਸਮ, ਜਿਹਦੇ ਹੁਕਮ ਵਿੱਚ ਦੁਨੀਆ ਚੱਲਦੀ ਹੈ, ਦ੍ਵੈਤੇ ਇੱਕ ਰੂਪ ਹੈ ਗਇਓ, ਖੁਦ ਖੁਦਾ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸੱਚਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹ। ਇਹ ਦੱਖਣ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ, ਨਾਲ ਬਹਾਦਰ ਸ਼ਾਹ ਸੀ। ਬਹਾਦਰ ਸ਼ਾਹ ਨਾ ਆਉਣ ਦਾ ਇੱਕ ਕਾਰਨ ਹੈ, ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਸਰਬੰਸ ਵਾਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਦਮਦਮੇ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਨੇ, ਉੱਥੋਂ ਦੱਖਣ ਵੱਲ ਨੂੰ ਚਾਲੇ ਪਾਉਣੇ ਨੇ। ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਦੀ ਲਿਖਤੀ ਚਿੱਠੀ ਮਿਲੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਦੀਦਾਰੇ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਹੈ ਪਰ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਸਿਧਾਂਤ ਹੈ, ਜੋ ਸਰਣੇ ਆਵੇ ਤਿਸ ਕੰਠ ਲਾਵੇ। ਮੇਰਾ ਹੱਕ ਹੈ, ਦੇਸ਼ ਦੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹਤ ਮੈਨੂੰ ਦਵਾਓ। ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਹਾਮੀ ਭਰੀ। ਤਾਰਾ ਆਜ਼ਮ ਤੇ ਬਹਾਦਰ ਸ਼ਾਹ ਦਾ ਯੁੱਧ ਹੋਇਆ, ਕਲਗੀ ਧਰਦਾ ਨਗਾ ਨਾਲ ਜੜਤ ਤੀਰ ਜਾ ਕੇ ਮੁਅੱਜ਼ਮ ਦੇ ਸਾਵੇਂ ਲੜ ਰਹੇ ਤਾਰਾ ਆਜ਼ਮ ਦੇ ਵੱਜਿਆ, ਮਿੱਟੀ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਗਿਆ ਤਾਰਾ ਆਜ਼ਮ। ਮੁਅੱਜ਼ਮ ਜਿੱਤ ਗਿਆ, ਉਹਨੇ ਮਜਲਸ ਸਜਾਈ ਆਗਰੇ ਵਿੱਚ ਬਹਾਦਰ ਸ਼ਾਹ ਬਣ ਕੇ। ਕਲਗੀਧਰ ਨੂੰ ਨਿਉਂਦਾ ਦਿੱਤਾ, ਚਰਨ ਪਾਓ। ਮਹਾਰਾਜ ਗਏ ਔਰ ਜਾ ਕਰਕੇ ਯਾਦ ਕਰਵਾਇਆ ਬਹਾਦਰ ਸ਼ਾਹ। ਮਹਾਰਾਜ ਗਏ ਔਰ ਜਾ ਕਰਕੇ ਯਾਦ ਕਰਵਾਇਆ ਬਹਾਦਰ ਸ਼ਾਹ, ਉਹਦੀ ਪੂਰਤੀ ਕਰ। ਭਾਰਤ ਅੰਦਰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਹੁਕਮਰਾਨ ਜ਼ਾਲਮ ਨੇ, ਵਜ਼ੀਰ ਖਾਂ ਸਣੇ, ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਢਾਉਣ ਵਾਲੇ, ਮੇਰੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰ। ਮੁਅੱਜ਼ਮ ਕਹਿੰਦਾ, ਮਹਾਰਾਜ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕਰਦੇ ਚੱਲਾਂਗੇ, ਮੈਂ ਦੱਖਣ ਨੂੰ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੀ ਚੱਲੋ, ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਹੁਕਮ ਤੇ ਸਿਰ ਮੱਥੇ ਹੈ। ਦੱਖਣ ਤੱਕ ਗੁਰਦੇਵ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਦੱਖਣ ਤੱਕ ਇਹਨੇ ਕੋਈ ਪੱਲਾ ਨਾ ਫੜਾਇਆ ਗੁਰਾਂ ਨੂੰ, ਟਾਲ ਮਟੋਲ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ। ਫਿਰ ਨੰਦੇੜ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਤੂੰ ਰਸਤਾ ਬਦਲ, ਜਿਸ ਕਾਰੇ ਆਇਆ ਉੱਧਰ ਨੂੰ ਚਲਿਆ ਜਾ। ਹੁਣ
ਇਹ ਮੈਂ ਦੇਖਾਂਗਾ ਵੀ ਵਜ਼ੀਰ ਖਾਂ ਵਰਗਿਆਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਕਿਵੇਂ ਦੇਣੀ ਹੈ। ਪੈਮਾ ਸ਼ਿਕਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਲੀਡਰਾਂ ਦੀ। ਮਹਾਰਾਜ ਨੰਦੇੜ ਟਿਕ ਗਏ ਤੇ ਅੱਜ ਸ਼ਿਕਾਰ ਨੂੰ ਚੜ੍ਹੇ। ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਿਕਾਰ ਖੇਡ ਸਕਦੇ ਹੋ ਵੀਰ ਰਸ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਲਈ ਜਾਂ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਸਵਾਦ ਲਈ। ਗੁਰੂ ਸ਼ਿਕਾਰ ਖੇਡਦਾ ਹੈ ਸਤਿਗੁਰ ਦਾਤਾ ਮੁਕਤ ਕਰਾਏ, ਗੁਰੂ ਮੁਕਤੀ ਦਾ ਦਾਤਾ ਹੈ। ਕਿੱਥੇ 84 ਲੱਖ ਜੂਨਾਂ ਭੋਗਣੀਆਂ ਪੈਣੀਆਂ ਜੀਵ ਜੰਤੂਆਂ ਨੂੰ, ਕਿੱਥੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਖੁਰਾ ਖੋਜ ਮਿਟਾ ਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨਿਜ਼ਾਤ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਲਿਬਰੇਸ਼ਨ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਮੁਕਤੀ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਸ਼ਿਕਾਰ ਨੂੰ ਚੜ੍ਹੇ, ਦੁਪਹਿਰਾ ਬੜਾ ਖਿੜਿਆ ਹੈ, ਇੱਕ ਡੇਰਾ ਤੱਕਿਆ, ਮੱਠ ਵੇਖਿਆ, ਅੰਦਰ ਚਲੇ ਗਏ। ਚਿਹਰਾ ਫਕੀਰਾਂ ਵਾਂਗ ਦਗਦਗ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਲਿਬਾਸ ਬਾਦਸ਼ਾਹਾਂ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਬੜੇ ਸਾਧ ਵੇਖੇ ਸੀ ਮਾਧੋ ਦਾਸ ਦੇ ਚੇਲਿਆਂ ਨੇ, ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਤੱਕਿਆ। ਨੂਰਾਨੀ ਚਿਹਰਾ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਵਾਲਾ, ਸਰੀਰ ਗਾਂਡੀਵ ਸੂਰਿਆਂ ਵਾਲਾ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਆਸਣ ਤੇ ਬਹਿ ਗਏ, ਉੱਥੇ ਪਲੰਘਾ ਵਿਛਿਆ ਸੀ ਮਾਧੋ ਦਾਸ ਦਾ। ਤਿਲਮਿਲਾ ਉੱਠੇ ਚੇਲੇ, ਦੌੜ ਕੇ ਗਏ, ਮਾਧੋ ਦਾਸਾ ਤੇਰੇ ਪਲੰਘੇ ਤੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਆਣ ਬੈਠਾ ਹੈ। ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਵੀ ਮਾਧੋ ਦਾਸ ਦੇ ਹੱਥੀਂ ਰਿੱਧੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਨੱਚਦੀਆਂ ਨੇ, ਵੀਰ ਉਹਦੇ ਵੱਸ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਭੂਤ ਪ੍ਰੇਤ ਉਹਦੇ ਵੱਸ ਵਿੱਚ ਨੇ। ਉਹਨੇ ਭੇਜੇ, ਪਲੰਘਾ ਉਲਟਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਜਿੰਨਾ ਜ਼ੋਰ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਪਲੰਘਾ ਧਰਤੀ 'ਚ ਧੱਸ ਜਾਂਦਾ ਉਲਟਾ। ਕਈ ਇੱਥੇ ਵੀ ਪੂਛ ਬੜੀ ਮਰੋੜਦੇ ਨੇ, ਲਓ ਜੀ ਭੂਤ ਪ੍ਰੇਤ ਤੇ ਹੁੰਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਹੈ, ਇਨਵਿਜ਼ੀਬਲ ਤੇ ਵਿਜ਼ੀਬਲ, ਅਗੋਚਰ ਜੋ ਨਹੀਂ ਦਿਖਦਾ, ਵਿਜ਼ੀਬਲ ਜੋ ਨਜ਼ਰੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਲੈਂਟਰ ਹੈ ਦਰਬਾਰ ਦਾ, ਹੁਣ ਅਸਮਾਨ ਨਹੀਂ ਦਿਖਦਾ। ਤੇ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਕਮਲਾ ਬੰਦਾ ਦਾਵਾ ਕਰ ਦੇਵੇ ਵੀ ਅਸਮਾਨ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੀ ਅਸਮਾਨ ਹੈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਉੱਥੋਂ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਕਿਸੇ ਬਾਪੂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਚਲੀ ਜਾਵੇ, ਉਹ ਆਖੇ ਚੰਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚੜ੍ਹਦਾ, ਤੇ ਸਾਰਾ ਪਿੰਡ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਤੁਰ ਪਵੇਗਾ। ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ, ਜਿੱਥੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਮੋਹਰ ਲਾ ਦਿੱਤੀ ਉਹ ਪੱਥਰ 'ਤੇ ਲਕੀਰ ਹੈ। ਕਈ ਕੋਟ ਭੂਤ ਪ੍ਰੇਤ ਸੂਕਰ ਮਿਰਗਾਚ, ਦੇਰ ਆਰ ਮਿਲੀਅਨਸ ਆਫ ਗੋਸਟ। ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦਾ ਟੀਕਾਕਾਰ ਕਹਿੰਦਾ ਕਰੋੜਾਂ ਭੂਤ ਪ੍ਰੇਤ ਨੇ। ਉੱਦਾਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਨਾਂ ਵੀ ਮੰਨਦੇ, ਪਰ ਹੁਣ ਬਾਣੀ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, ਬਾਣੀ ਤੋਂ ਉੱਚੀ ਕੋਈ ਵਿਚਾਰ ਧਾਰਾ ਨਹੀਂ। ਵਾਹੋ ਵਾਹੋ ਬਾਣੀ ਨਿਰੰਕਾਰ ਹੈ, ਤਿਸ ਜੇਵੜੇ ਅਵਰਨਾ ਕੋਏ। ਗੁਰਦੇਵ ਪਲੰਘੇ 'ਤੇ ਅਡੋਲ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਮਾਧੋ ਦਾਸ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਕੰਮ ਨਾ ਆਈ ਤੇ ਦੌੜਿਆ ਡੇਰੇ ਆ ਗਿਆ, ਆਸ਼ਰਮ ਆਇਆ, ਆ ਕੇ ਬਥੇਰੀ ਕਰਾਮਾਤ ਵਿਖਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਪਲੰਘੇ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੂਧਾ ਕਰ ਦੇਵਾਂ, ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ। ਕਰਾਮਾਤ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਬੜੀ ਬੜੀ ਹੈ ਸਿੱਧਾਂ ਵਿੱਚ, ਸਿੱਧ ਹੋਵਾ ਸਿੱਧ ਲਾਈ ਅਰਿੱਧ ਆਖਾ ਆਓ, ਗੁਪਤ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਏ ਵੈਸਾ ਲੋਕ ਰਾਖੈ ਭਾਓ। ਇੰਨੀ ਕਰਾਮਾਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਈਆਂ ਵਿੱਚ, ਚਾਹੁਣ ਤੇ ਨਜ਼ਰੀ ਆਉਣ ਤੇ ਦਿਲ ਕਰੇ ਤੇ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾ ਹੀ ਨਾ ਰਹਿਣ। ਦੇ ਬਿਕਮ ਵਿਜ਼ੀਬਲ ਐਂਡ ਇਨਵਿਜ਼ੀਬਲ ਐਟ ਵਿਲ, ਜਦੋਂ ਦਿਲ ਕਰੇ ਉਹ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਬਾਣੀ 'ਚ ਮੋਹਰ ਹੈ, ਇੰਨੀ ਵੀ ਕਰਾਮਾਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਈਆਂ 'ਚ। ਰਵਿਦਾਸ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ, ਮਾਲਾ ਫੇਰਦਿਆਂ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਨੰਘੀ, ਕੱਪੜੇ ਰੰਗਦਿਆਂ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਨੰਘੀ, ਮਾਸ ਚੰਮ ਲਾ ਕੇ ਵੇਚਦਿਆਂ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਲੰਘੀ। ਇੱਕੋ ਖੱਡੀ 'ਚ ਬੈਠਾ ਰਿਹਾ ਬਾਬਾ ਕਬੀਰ, ਜੁਲਾਏ ਦੀ ਉਮਰ ਉੱਥੇ ਲੰਘੀ। ਨਾਮ ਜਪਿਆ ਹੈ, ਕੁਝ ਪੱਲੇ ਵੀ ਪਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਭਗਤਾਂ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ। ਅਸ਼ਟ ਦਸਾ ਸਿੱਧ ਕਰ ਤਲੈ ਸਭ ਕਿਰਪਾ ਤੁਮਾਰੀ, 18 ਸਿੱਧੀਆਂ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਮੁੱਠੀ ਵਿੱਚ ਨੇ ਭਗਤਾਂ ਦੇ, ਇਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਹੈ। ਜਿੱਥੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਰਿਜ ਕਰ ਦਾਹਿਣੇ ਸਿੱਧ ਸਨਮੁਖ ਮੁਖ ਜੋਵੈ, ਰਿੱਧ ਬਸੈ ਬਾ ਵਾਂਗ ਜੋ ਤੀਨ ਲੋਕੰਤਰ ਮੋਹੈ, ਹਿਰਦੈ ਬਸੈ ਅਕਹੀਓ ਸੋਏ ਰਸ ਤਿਸੀਂ ਜਾਤੋ,
मुखो हो भगत उचरै अमर गुर इत रंग रातो। रिधियां सिधियां ओ कदमां तले तरले लैंदियां ने बापू गुरु अमरदास, केदी झोली भरनी है ते किनू नंग करना है, इहदे हत्थां दी खेड है। अज एक टोला मूर्खां दा तुरिया ही इधर है, वह आंदे करामात ही नहीं हुंदी अखे, जे करामात नहीं हुंदी ते गुरद्वारे अंब लैण आए हो, जे गुरु झोलियां ही नहीं भरन जोगा ते इत्थे लैण की आउंदे हो। जे गुरु तुहाडे वर्गा ममूली इंसान है, मैनू दसो भी बंदा ते आप नंग है, दूजे की झोली कित्थों भर देवेगा। थोड़ा जिहा सोचिया करो, जिन्हां दी हस्ती कुछ भी नहीं हुंदी उन्हां दे दर ते रौनकां नहीं हुंदियां। फिर आंदे जी देहधारी पखंडियां नूं लोक बड़ा मानदे ने, ओए उन्हां दे चेले प्रचार ही इदां दा करदे वी साडे वाला बाबा कन्नां च फूक मारदा झोली भर दिंदा, हजे के ना वह इन्ने जोगा हुंदा ही है, मशहूरी है वादू की, ऐड है जिनी मर्जी करवा लवे। ते तुहाडे वाले गुरु ग्रंथ साहिब सुक्या रुखां नूं फल लाउंदे ने ते तुहाडे को मशहूरी नहीं की जाती, उल्टा तुसीं कटाश करदे हो भी ये नहीं हो सकता। तुसीं कदे ध्यान ना पढ़िया ही नहीं, सतगुर वड्डा कर साला ही है, इस विच वड्डियां वड्याईयां मैं जिन्ना क बयान कर रहा गुरु के रुतबे नूं, ये सागर चों एक बुलबुला है, ये कुछ भी नहीं। कई आखणगे बड़ी वधा के गल कर दित्ती जे कथा च, महाराज कहिंदे इदों भी वधा के कर रहे ते कुछ भी नहीं कर रहा, तू एडा वड्डा है गुरु नानक गुरु गोबिंद सिंह। तो जिहड़ा कहिंदे ना करामात है नहीं सिखी, गुट्टों फड़ लिया करो भी गुरु ग्रंथ साहिब विच लिखिया ते विखा, जे तेरी विचारधारा है ते असीं अग लाउणी तेरे विचारां नूं। साडे लई गुरु ग्रंथ साहिब तो वड्डी कोई विचारधारा नहीं। महाबली गुरु गोबिंद सिंह पलंगे ते सजे हुए ने, माधो दास नूं महसूस होया हुण मेरी अजमत जांदी रही है, भांडा रह गया खाली। ते हारे हुए पहलवान वांगू चरणा विच बह गया, चरण पकड़ ले। बाणी कहिंदी है करता सब को तेरा जोर, ऐ परमात्मा करते तेरा ही जोर है, साडा किथे जोर है। सिखा करता कौन है, पार ब्रह्म परमेश्वर सतगुर आपे करना है हारा। गुरु परमेश्वर करते ने, गुरु गोबिंद सिंह करते करतार दा रूप ने। ते माधो दास दा तरला की है, असा जोर नाही जे किश कर हम साक है, जो पावै तिवै बख्स। ऐ गुरदेव तुहाडे अगे किसे दा की जोर है। बड़े पलंगे उलटाए सी माधो दास ने, अज तिना लोगों का खसम पलंगे ते बैठा है, अज नहीं उलटा सकिया। ते जेड़े कहिंदे करामात नहीं, हुण मेरा वो जवाब दिओ भी, मन लो गुरु गोबिंद सिंह कहिंदे असीं नहीं करामात विखाउणी, इहदी ते मनाही है, इहदे रब दे शरीक बन जाईदा। माधो दास ने ते टलना नहीं सी, अगला ते करामात विखा रहा सी, उहने मंजा कर देना सी मूधा, ते गुरु गोबिंद सिंह पातशाह दे उत्ते पिया होना सी पलंगा, ते जिहड़े नाल सिख होने सी उन्हां आखणा सी वी ऐ गुरु गोबिंद सिंह दावा करके तू आनंदा दी पुरी तो यह तुरिया है भी मैं सरदार बनाने ने सिख, गुलामां नूं तख्तों ताज बख्शने ने, तेरा ते अपना ही तख्त मूदा करता एक साध ने, तू दूजे नूं की दवाना है। माधो दास ने कदे भी नहीं सी कहना मैं तेरा बंदा हाँ तेरा गुलाम हाँ, क्योंकि मंजा ते मूदा होया होना सी। गुलामी उहदी कीती जांदी है जिहड़ा साडे नालों ताकतवर हुंदा है, निमाणे की गुलामी नहीं की जाती। तो गुरु तुहाडे मेरे वर्गा कोई मामूली चम का लफाफा नहीं है भी जिहदे च करामात है नहीं है। गुरते बाहर किश नहीं, गुर कीता लोड़े सो होए, नथिंग इज बियोंड गुरु गोबिंद सिंह, जो चाहे कर सकता है, उहदी इह ताकत है। खैर उत्थे सवाल जवाब होए, जदों ताकत खिंची गई ना माधो दास की, तो माधो दास गुरु गोबिंद सिंह पातशाह नूं सवाल करता है भी तुसी कौन हो। ते महाराज
गुरु गोबिंद सिंह पातशाह कहिंदे तूं सानूं जाणदा है। माधोदास कहिंदा जी मैं तुहानूं नहीं जाणदा। महाराज कहिंदे थोड़ी जी अंदर झात मार, तूं मैनूं जाणदा है। माधोदास ने ना बड़े ध्यान नाल वेख्या, उहना मोढे ते तनोख है, बड़ा सुंदर चोला है, गलुए मुबारक दे विच बड़ियां सुंदर माला ने, पत्था तीरां नाल भरिया होया है, बादशाही ठाठ बाठ ने, भारतवर्ष गुलाम है, औरंगजेब बहादुर शाह दे राज विच किहड़ा ऐसा गांडीव सूरा हो सकदा जिन्हें कलगी भी हीरियां जड़त लाई है। विचार करदा करदा कहिंदा जी तुसीं मैनूं गुरु गोबिंद सिंह जापदे हो। महाराज कहिंदे ओही आ। पातशाह कहिंदे तू कौन है? कहिंदा जी तुसीं जाणी जाणो माधोदास। महाराज कहिंदे नहीं, अंदर झात मार, ये सवाल डूंगा है, तू है कौन? कहिंदा जी अज ताईं ते जोगी औगड़ नाथ दा चेला सी, अज तो तुहाडा बंदा। फारसी दा लफ्ज़ है। गुलाम नूं कहिंदे ने गुर की सेवा, सेवको नानक खसमै बंदा। आपां सारे ही गुरु दे बंदे हैं, गुरु दे गुलाम आ। महाराज कहिंदे जे बंदा है तो फिर आग्या च चलना पैना। कहिंदा जी बिल्कुल हुक्म करो। पातशाह कहिंदे मुगलिया सल्तनत भारत वर्ष ते मजलूम ते गऊ गरीब ते जुल्म ढा रही है। मैं जुल्म नूं ठलण दे लई खालसा पंथ साजिया है, इस पंथ विच शामिल हो। लताड़िया निताणिया न्योटियां दा आसरा मैं इस खालसा पंथ नूं बनाया है। दिल्ली तख्त दे नाल मथा लगा होया है, आ मेरे अकाली पंथ दे विच शामिल हो। माधोदास कहिंदा महाराज मैं तैयार हाँ, तुहाडा बंदा हाँ, जो हुक्म होवे सिर मथे है। गुरदेव ने फिर सारा इतिहास दस्या है किवें गुरु अर्जन साहिब पातशाह नूं जहांगीर दे हुक्म विच मुर्तजा खान अते चंदू ने शहीद किया है, किवें गुरु हरगोबिंद साहिब ने मुगलिया सल्तनत नाल चार जंगा लड़ के शाहजहान नूं मात दित्ती है, किवें औरंगजेब ने गुरु तेग बहादुर साहिब नूं चांदनी चौंक शहीद करवाया है, किवें गुरदेव कहिंदे असीं 14 जंगा मुगलिया सल्तनत 22 धार दे राजियां तों जित्तियां ने, और किवें जालम हुक्मराना ने बाबा फतेह सिंह, बाबा जोरावर सिंह, बाबा जीत सिंह, जुझार सिंह होना नूं शहीद किया है, किवें सानू सरबंस वारना पिया, मां वारनी पई, साहबजादे वारने पे, वारे इसलिए ने सिखी का बूटा मुरझा ना जावे, यह सिखी की फुलवाड़ी नूं लहू नाल सिंचिया है, यह प्रफुल्लत रवे। कहिंदे डौले फरकण लगे माधोदास ते। महाराज कहिंदे बहादुर शाह नाल मथा ला सकदा, दिल्ली तख्त नाल मथा ला सकदा। कहिंदा जी लाउण जोगे हुंदे ते डेरे च लोके दिन कटदे। इह गल नूं समझिओ, जिहड़े आंदे ना उहने अमृत नहीं छकिया उह बंदा सिंह नहीं बणिया, वैरागी रहा। जिन्ने दिन वैरागी रहा उहने जंगल तों बाहर नहीं पैर रखिया। कौण लड़े हुण औरंगजेब नाल? क्यों ना उन्हूं उदों दर्द जागिया भी मेरे भाइयां दे जंजू ला रहा है औरंगजेब? नहीं, गुरु गोबिंद सिंह पातशाह नूं कहिंदा महाराज मैं लड़न जोगा नहीं, पर जे तुसीं थापड़ा दे दिओ औरंगजेब बहादुर शाह दा तख्त ते की इंद्रदेव दा तख्त भी मूदा कर सकदा हां। यह गुरु गोबिंद सिंह पातशाह दी नूरानी नजर जदों बंदे ते पई, बंदे दे डौले फड़क उठे सन। पातशाह ने अमृत छकाया, खंडे दी पौल प्रगट कीती, यह बन गया गुरबख्श सिंह। लकब बंदा ही प्रचलित रहा, बंदा सिंह बहादुर। गुर के भाणे विच अमृत है सहजे पावै, कोई गुरु दे हुक्म विच इन्हें अमृत छक लिया।
महाराज ने थापड़ा दे के ताण दे दिता, सतगुर मेरा ताण नितान। हुण गुरदेव ने तैयारी की है इस नूं पंजाब वल्लों, जो तत्तियां हवावां आउंदियां ने उन्हां नूं ठंडियां करन लई तोरन दी। महाराज आखण लगे आ मेरे पंज तीर कोल रख, जदों जालम दा जबर वध जावे तू महसूस करें तू उन्हां दे सावे नहीं टिक सकदा, फिर इन्हां तीरां चों एक तीर पत्थे चों कढ के तंद चाड़ छड दिया करी, खुराकोज दुश्मन दा मिटेगा। नाल पंज मुखिए सिंह दिते, बाबा विनोद सिंह, बाबा कान सिंह, बाबा बार सिंह, बाबा दया सिंह, बाबा रण सिंह, ते नाल कह दिता इन्हां पंजां नूं साडा रूप जानना, कोई मुश्किल खड़ी होवे, कोई रस्ते दी समझ ना पवे ते इन्हां कोलों उपदेश लै लेना है। नाल हुक्मनामे गुरां ने लिख के दिते, पातशाह कहिंदे साडे मुखिए सिंघां तक इह हुक्मनामे पहुँचा देने ने, खालसा पंथ तेरे नाल मैदाने जंग विच गजेगा, फेरी तेरी जित है, इकला तू कुछ नहीं कर पावेंगा। थापड़ा दे के कलगी धरने दखण तो पंजाब वल नूं बंदा सिंह बहादुर नूं तोर दिता है। दागे होहे सो रण मह जूझै, बिन दागे भग जाई। जिन्हां ते गुरु दे शब्द दा निशान हुंदा है ओही लखां सावें लड़ सकदे ने, गुरु दा निशान नहीं ते फिर टिकना औखा है, फिर लड़ना औखा है। पंजाब दी धरती वल बंदा सिंह बहादुर वधदा है, ये जानता है भी भारत वर्ष विच बड़ा बलवान सूबा जालम नाजम वजीर खां है, ते वजीर खां दे कोल हजारां फौजां ने, हाथी ने, घोड़सवार ने, तोपां ने, राइफलां ने, चंगे हथियार ने, उहदे नाल नजिठणा गुरु दे थापड़े करके कोई औखा नहीं, पर जदों आस्यों पास्यों नूं मदद मिलेगी तो सिंघां नूं मुश्किल आवेगी। सरहंद दे इर्द गिर्द जिहड़े सूबे ने, जिहड़े छोटे छोटे रजवाड़े चौधरी ने, पहलां उन्हां दीआं बाहां भन लवां जिन्हां मदद करनी है नाजम वजीर खां दी। ये सोच के बाबा बंदा सिंह बहादुर तैयारी करता है। पहला समाणे ते हमला किया, कोई नवंबर 1709 की गल है। समाणे दे अंदर तीन जलाद रहिंदे ने, जिन्हां चों एक जलाद है सैयद जलालुद्दीन, जिन्हें गुरु तेग बहादुर साहब नूं शहीद किया। तो लहदा दो जलाद शाशल बेग ते बाशल बेग, जिन्ना साहिबजादे बाबा जोरावर सिंह फतेह सिंह नूं शहीद किया, इत्थे ही रहिंदे ने। इन्हां दे नाल नाल समाणे दे अंदर मुगल राज दा धार्मिक ते राजनीतिक केंद्र सी, सैयदां दा तकड़ा गढ़ सी समाणा। इत्थे 22 शहीद परिवार रहिंदे सी, जिन्हां तो वक्खो वक्खरी फौज सी। सिंघां ने हमला कीता, तिन्ने जलाद मौत दे घाट उतारे, जालमां नूं सोधा लाया। कोई 8 पैर लगे, 24 घंटियां विच समाणा फतेह करके बाबा फतेह सिंह नूं समाणे दा गवर्नर थाप दिता। इस जंग तो बाद बंदा सिंह बहादुर की प्रसिद्धि होर वध गई, जिहड़े सताए हुए मुगलिया सल्तनत के लोग सन वह बंदे दे नाल खड़े हो गए। जिहड़ा जलजला उठिया ना बंदा सिंह बहादुर के हमले करके, इन्ने दुखी हो गए मुगल हुक्मरान। इस जलजले बारे उन्हां लफ्ज वरत्या सी अजल बला, बला आपां कहिंदे आ बड़ी बला है, कोई बड़ा भयंकर होवे, कोई बड़ा ताकतवर होवे, कोई बड़ा आश्चर्य होवे, उहदे लई वरत लैंदे आ आपां। बंदा सिंह जोर फड़दा गया, समाणा मारिया, फिर सडौरा जित्तिया है। उस्मान खां जिसने गुरु गोबिंद सिंह पातशाह दे प्यारे
मुरीद पीर बुद्धू शाह दा कतल किया है, उन्हों सोदा लाया गया। फिर इन्होंने मुखलिसगढ़ का किला जित के उदा नाम लोहगढ़ रखिया। अंबाले वल वधे, छत बनूड़ वल वधे, मारा मारदे होए खरड़ वल वधे ने, ते बंदा सिंह बहादुर दे साथ जिहड़े होर सूरिया ने जंग लड़नी है वह भी माझे दुआबे तो चल पए। जदों नाज़म वजीर खां नूं पता लग्या भी समाणा मारिया गया, सडौरा मारिया गया, उधरों माझे दुआबे दे होर सिंह नाल रल रहे ने, मुश्किल खड़ी होवेगी, इन्हें फिर आवाज दिती है, मलेर कोटले वाले नवाबां नूं, इन्हां तों तुसीं चंगी तरह जाणू हो, हा दा नारा मारिया सी ना शेर मुहम्मद खां ने, पर अखीर आपदे भरावां वल्लों ही जंग लड़िया है। शेर मुहम्मद खां, खिजर खां, नुसरत खां वाली मुहम्मद खां नूं लैके मैदाने जंग दे विच नितरिया है। सिंघां दे नाल रोपड़ दे मुकाम ते वड्डा जंग होया, ते वजीर खां दे जिहड़े इक रिंदे सन, इन्हां चों शेर मुहम्मद खां फटड़ होके बचिया, नहीं तो खिजर खां भी मारिया गया। दो भतीजे नुसरत खां वाली मुहम्मद खां भी मारे गए। हुण चप्पड़ चिड़ी का मैदान सजिया होया है। बाबा बंदा सिंह बहादुर दे सावें वजीर खां है, 48 तोपां ने, 200 दे करीब हाथी है, 10,000 घोड़सवार है, 5,000 प्यादा फौज है। ताड़वी, रंगड़, गुजर, लुटेरे, दारू, सिक्का, पूरा जाहो जलाल है वजीर खां दा। दूसरी तरफ खालसा फौज है बाबा बंदा सिंह बहादुर दे नाल, कोई 5,000 ताड़वी है। जान कुर्बान करने वाले कुछ सिंह ने, शेक दे करीब टुटियां भजियां जियां तोपां ने, पुरानियां रफलां ने, कुछ रवायती हथियार ने। हुण जदों फौजां आमो सामने होईयां ने, बाबा बंदा सिंह बहादुर ने दो जथियां दे विच फौज की तैयारी की है। जदों इन्हां जथियां वल असीं ध्यान दिंदे आ, ते बाबा बंदा सिंह बहादुर दे हुक्म दे विच बड़े बड़े गांडीव सूरमे सामने आए हुए ने। एक जथे दा आगू बाबा फतेह सिंह है, नाल करम सिंह, धर्म सिंह, आली सिंह। दूसरे जथे दा आगू बाबा विनोद सिंह है, बार सिंह नाल है, राम सिंह, शाम सिंह नाल है। एक चिट्ठी बाबा बंदा सिंह बहादुर नूं नाज़म वजीर खां ने भेजी है, कहिंदे बंदिया तैनू सिखां दे गुरु गोबिंद सिंह ने भेजिया, जेदे पुत्रां नूं को के मैं मारिया है, तू भुलेखा पाली बैठा है, मेरे अगे टिकेगा, मेरी फौज दे फौलादी दंद ने हड्डियां तक चब जाणगे। ते बाबा बंदा सिंह बहादुर ने जवाब दिता सी, फौलाद दे दंद हड्डियां चबा सकदे ने, लोहे दे चने नहीं चबा सकदे। ते तैयारी साडी भी पूरी है, पर तुसीं सोच वेखो मुगलां दी कित्थे टिकी है। 7 ते 9 साल दे बाबा फतेह सिंह जोरावर सिंह दी शहीदी नूं किन्ना वड्या के दसदे ने भी असीं कतल कीता है। एडे ए जालम लोग सन, रंचक मात्र भी इन्हों का हिरदा झंझोड़िया नहीं इस शहादत तों बाद। वैशियाना दरिंदगी का मुजस्मा सन ये मुगल लोग, जालम लोग। इन्हां दी औकात गुरु ग्रंथ साहिब विच दसी है, महाराज ने, राजे सिही मुकदम कुत्ते जाए जगायन बैठे सुते, चाकर नहिंदा
पायन काओ रात पित कुत्ते हो चट जाहो। ये बड़ी सुखाली जी उदाहरण दिती है। महाराज कहिंदे जिहड़ा शेर हुंदा ना वह मोटा मोटा मास खांदा ते कुत्तेर चंगा चंगा मास खा जांदा ते जिहड़ा हड्डा ना थोड़ा बहुता लहू लग्या हुंदा उह कुत्ते चटदे ने। महाराज कहिंदे कलयुग दे राजे ने शेर ते इहनां दे जिहड़े पीए ने वजीर ने उह कुत्ते ने। मोटा माल राजे खा जांदे लीडर खा जांदे ते जे थोड़ा बहुता बचदा ते उह कुत्ते चट जांदे इहनां दे पीए चट जांदे। इही कुझ अजकल चल रहा है। इह राजिआं दी हस्ती है। खैर मैदाने जंग विच 12 मई 1710 दे विच खालसा फौज ते नाजम वजीर खां दी फौज आमो सामने है। एक चाल खेडी है वजीर खां ने। उन्हें सुचा नंद दे भतीजे गंडा मल नूं अपने हजार साथी नाल मंदा सिंह दी फौज वल तोर दिता भी रल जाओ नाल। गंडा मल गया जाके कहिंदा बाबा बंदा सिंह बहादुर जी मैं तुहाडी शरण आया। मेरे चाचे ने बड़ा वड्डा गुनाह कीता है। साहिबजादियां दी शहीदी विच उहदा वी हत्थ है। मैं पछताप करन आया खालसा फौज वालों लड़ांगा। जिन्ना चिर शरीर विच एक भी लहू का कतरा है मैं सिखां दे लई जान तली ते रख के लड़ांगा। गंडा मल नूं नार ला के बंदा सिंह बहादुर बाज सिंह नूं कहिंदा जिहदे अख रखी मैनू भरोसा नहीं। बस हजे जंग शुरू ही होना सी। चोट लगी दमामे वजे ते गंडा मल दी जिहड़ी फौज है वह पिछे है सिखां दे। उहनां सिखां ते ही हमला कर दिता। बाज सिंह दी नज़र बड़ी तिखी सी। उहने ऐसा वार कीता खड़ग दा गंडा मल दी धौण धड़ नालों जुदा हो गई गेंदों वांगू रिड़ गई। युद्ध मच उठिया। बाबा बंदा सिंह बहादुर टिब्बी ते बैठा युद्ध वेंदा है। जदों नाजम वजीर खां फौजां दे अगे आके लड़िया जोर वधिया ते बाबा बंदा सिंह भी अगां आके मैदाने जंग विच नितरिया है तो उथे गोडे गोडे लहू दियां नदियां वह तुरियां। हुण वख वख इतिहासकारां दी वख वख राय है। जदों असी महिमा प्रकाश पढ़ते हैं तो उत्थे जिक्र है भी वजीर खां नूं बंदा सिंह बहादुर ने कलगीधर दे बख्शे तीर नाल मारिया है। जदों प्राचीन पंथ प्रकाश रतन सिंह भंगू हुणा दा पढ़ते हैं वो जिक्र करते ने जदों बंदा सिंह बहादुर ने जख्मी होए वजीर खां नूं कैद किया फिर वैड़कियां पिछे पा के रस्सियां नाल धोया सी फिर अग विच साड़िया है। वो जिक्र करदे ने इति बजीदा मारियो जेठ सुदिक माहे सत्रह सै सताहटे चप्पड़ चिड़ी के वाहे। वो कहिंदा चप्पड़ चिड़िए दा भोग पा दिता है। जे तुसी सूरज प्रकाश पढ़ते हो तो उत्थे कवि संतोख सिंह जी लिखते ने बंदा सिंह बहादुर ने घोड़े ते बैठे वजीर खां नूं टंगो पकड़ के धरती ते सुट लिया फिर घोड़े दे पौड़ां तले कुचल के मार दिता। पर जो ज्यादा प्रचलित है सिख जगत विच वो मैं तुहानूं दसन लगा। फरक्सियर दे मुअरख मीर मुहम्मद अहसन ने शाहनामे विच लिखिया वो कहिंदा है बाज सिंह वजीर खां दे टाकरे ते आ गया है सामे आ गया है ते जदों सामने आया दोहां दा घमसान मचिया है। दोहां दा युद्ध हो रहा है। इस युद्ध दे विच जोर पै गया है बाज सिंह दा। वो कहिंदा है बरशी मारी बाज सिंह नूं सिद्धी करके नाजम वजीर खां ने ते बाज सिंह ने उही बरशी खो के हिक दे जोर नाल जदों वापसी हमला कीता ते वो कहिंदे ने वजीर खां दी घोड़े दी छाती विच लगा है। वजीर खां डिग पिया।
संभल के वजीर खां ने एक तीर छड़िया जेड़ा बार सिंह दी बाह नूं विन्नदा है। इस तो पहला कि दूजा तीर छड़दा फतेह सिंह कोल खलोता सी उन्हें खड़ग ऐसी चलाई मोढ़े ते वार होया कमर तक चीर के सुट दिता आ सारा ही बन्ना वड़ दिता दो टोटे किते। इधरली बाह लथी है हरे विलकदा है। डॉक्टर करम सिंह लिखते ने वो कहिंदे नू वजीर खां नू फिर बंदी बनाया गया सी। फौज दौड़ गई 12 मई नू जंग जित्या है जकारे छड़े ने खालसे ने 13 नू शहीदां दियां लोथां नू टिकाणे लाया संस्कार कीते गए ते उहदे बाद वजीर खां नू धोया गया ते धूण तों बाद फिर उच्चे रुख दे नाल टंगिया गया भी इहनू चील कौए खाण और समझ पै जावे लोकाई नू इहने जुल्म टाया सी इहनू करनी दी सजा अज दे दित्ती है। खैर 14 तरीक अज दे दिन सरहंद दे उत्ते खालसा राज दा झंडा बुलंद होया पापी मिट्टी मिला दिते गए पापी मूआ गुरप्रताप। इत्थे ही बस नहीं सुचानंद दी हवेली वल खालसा वधदा है। हवेली ढह ढेरी कीती गई उसनूं बंदी बना लिया गया नक विच नकेल पाके सरहंद दीआं गलीआं विच फेरिया लोकां ने जुतियां मार मार के मड़ पोला कर दिता जुतियां खांदा ही पापी मर गया। सुचानंद दा वड्डा रोल सी बाबा जोरावर सिंह फतेह सिंह दी शहीदी च। इहदे बाद सिख जगत दा जोर इन्ना वधिया वजीर खां दी मौत तों बाद सरहंद दी जित तों बाद हलेमी राज कायम होया सब सुखाली वुठियां हो हुआ हलेमी राज जियो। बाबा बार सिंह नूं सरहंद दा सूबेदार लाया आली सिंह नूं वजीर लाया गया। सतलुज तों लैके लुधियाणे वालों लैके इधर करनाल वल जमुना तक खालसे दा राज कायम होया। सरहंद दे सूबे की 36 लाख सालाना आमदन सी उस वक्त 36 लाख मोर कठी करदा सी। इहदे ते खालसे दा राज हो गया। इदां बाबा बंदा सिंह बहादुर सिख जगत दा पहला बेताज बादशाह बनिया है जिन्हें खालसा राज की नींव रखी। गंगा जमुना तक जिहदा डंका वजदा रहा है। ये कित्थों बख्शिश होई रोज ते पढ़दे हो कीड़िया वांगू रुलदी फौज नूं तख्त दिंदा है। महाराज कहिंदे जो हमरी बिद होती मेरे सतगुरा सा बिद तुम हर जान हो आपै हम रुलते फिरते कोई बात ना पूछता गुर सतगुर संग कीरे हम थापे। कीड़िया नूं पातशाही थाप दिंदा है कलगीधर। सो बाबा बंदा सिंह बहादुर ने समाणा जितया स्टौरा जितया चप्पड़चिड़ी जीती सरहंद जीती सहारनपुर करनाल जितया लाडवा अमीनगढ़ लोहगढ़ बुरहानपुर जितया ते अखीर गुरदास नंगल दी गढ़ी विचों कैद होया। शहादत दी अवधि माणी गुर कै तकीए साचे तान गुरु दे बख्शे तान दे सिर ते खालसा राज दा झंडा बुलंद होया। उदे बाद फिर 12 मिसलां दा जोर पिया बाबा जसा सिंह आलूवालिया बाबा जसा सिंह रामगढ़िए हुणी ते फिर उन्हां तों बाद महाराजा रणजीत सिंह दा 50 साल राज रहा। किथे सतलुज किथे तिब्बत चाइना विच किथे काबल कंधार अफगानिस्तान विच खालसा राज इत्थों तक प्रगट रहा। उहदा वजूद बाबा बंदा सिंह बहादुर ने रखिया और अज दे दिन वड्डा सूबा जितया सी। अज सरहंद फतेह दिवस भी है। कुछ असूलों का नशा था कुछ मुकद्दस खाब थे हर जमाने में शहादत के यही असबाब थे। असूलों लई धर्म लई दीन लई
शहादत की अवधि उस सूरे ने माणी। सूरा एक बार मरता है शरीर करके, फिर आवागमन तो मुक्त है, फिर जमेगा नहीं मरेगा नहीं। कबीर मरता मरता जग मुआ, मर पे ना जाने कोए, ऐसी मरनी जो मरे बहुर ना मरना होए। वो अमरा पदवी नू पा गया, दास इथे वाणी नू संकोचदा है। डेरा बाबा जवाहर दास जी विखे सलाना गुरमत समागम विच लखां दी तादाद विच संगतां, ये जो तीन दिन ने इन्हां दरमियान इत्थे हाजरियां भरदियां ने, डेढ़ डेढ़ दो दो घंटे गुरु घर तक पहुंचण लई लग जांदे ने। इन्ना संगत दा इकट्ठ हुंदा है, ये बंदगी है बाबा जवाहर दास की। गुरु नानक पातशाह अकाल पुरख के जो गीत गाए, अज गीत बाबा जवाहर दास के लोग गा रहे हैं। बाणी कहिंदे ने, जिन नानक सतगुर पूजिया तिन हर पूज करावा। जिहड़े गुरु नानक नूं पूजदे ने, दुनिया उन्हां दी पूजा करदी है। तो आप संगतां इत्थे शिरकत कर रहे हो। दमदमी टकसाल के सोलहवें मुखी संत ज्ञानी हरनाम सिंह जी खालसा पिंडरां वाले, जो समुचे जथे समेत इथों का प्रबंध चलाउंदे ने, सत्कारयोग ज्ञानी जीवा सिंह जी, होर ज्ञानी साहिब सिंह होनी, ज्ञानी सुखदेव सिंह होनी, बाबा तरलोचन सिंह होनी, सारा ही जथा इथे आप संगत की सेवा विच है। खंडे की पौल छको, गुरु वाले बनो। कल दे दिन निशान साहब का चोला झूलना है। आप संगत ने वध चढ़ के दिदारे देने ने। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। आप संगत ने बड़े प्रेम दे नाल सिख पंथ दे महान विद्वान संत बाबा बंता सिंह जी होना पासों सिख इतिहास नूं बड़े प्रेम दे नाल सरवण किया है। श्रीमान संत ज्ञानी हरनाम सिंह जी खालसा पिंडरां वालियां वालों बाबा जी नूं जीव आया आखदे हाँ। इस तरह संगत विच बड़े प्रेम दे नाल संत बाबा गुरदेव सिंह जी तरसिक्के वाले, संत बाबा सुखदेव सिंह खुजकीपुर वाले, वो कल नूं 4 तो 5 बजे तक हाजिरी भरनगे। इस तरह भाई करमजीत सिंह, भाई दीपा सिंह कोटली थान सिंह, इस तरह भाई मान सिंह तलण तो, ज्ञानी गुरलाल सिंह, इस तरह आप संगत के दर्शन कर रहे हैं। श्रीमान संत करमजीत सिंह जी टिब्बा साहिब तो, श्रीमान संत महावीर सिंह जी, इस तरह ज्ञानी गुरजिंदर सिंह जी गुरद्वारा शहीदां साहिब मालपुर, इस तरह भाई गुरदेव सिंह बुढ़ियाणा, संत हरदेव सिंह जी तलवंडी तो, सरदार गुरविंदर सिंह किशनपुर तो आप संगत के दर्शन कर रहे हैं। जथेदार भाई हरजिंदर सिंह नंगल अंबिया तो, दमदमी टकसाल जथा पिंडरा मेहता गुरद्वारा बाबा लक्ष्मण सिंह जी, हुण आप संगत दे नाल बड़े प्रेम दे नाल संत बाबा गुरदेव सिंह जी भी आप संगत दे विच हाजिरी भर रहे ने। बाबा फतेह सिंह तरनादल तो ठीक है। हुण आप संगत दे नाल कुछ समय वास्ते श्रीमान संत बाबा महावीर सिंह जी हाजिरी भरनगे। उन्हां नूं बेनती है स्टेज उपर आउण जी। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। वाहिगुरु सतनाम श्री वाहिगुरु साहिब जी। गुर के बचन कमाए जन जीते पंच बेकार, तिन संतन को वंदना सिर चरणन पर धार, जुगो जुग अटल। साहिब सतगुरु श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी की पावन पवित्र गोद विच जुड़ बैठी गुरु रूप गुरु प्यारी साध सिंह जी, आओ सब तो पहला फतेह की सांझ पाईए जी। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। आप सारी संगत बड़भागे हो,
महापुरशां दे पावन पवित्र स्थान ते सलाना जोड़ मेला मनाते हुए अपना जीवन सफल कर रहे हो। पंथ दे महान विद्वान ज्ञानी बांता सिंह जी ने आप जी दे नाल सिख इतिहास का बहुत ही बेशकीमती सुनहरी पन्ना सांझा किया है। बड़ा दुखदाई इतिहास ते शाना मते इतिहास आप जी दे नाल सांझा किया है कि जदों भी सिख नूं मारिया किसी दूसरे ने नहीं मारिया, अपने ने ही सानू मारिया। इस पन्ने की यह सिख्या है सानू